सेहत ढीली चली हुई है तो एक भजन सुनाएंगे। तो बात चंद्रकण के किस्से से है कि जिस वक्त और राजा मदन सेन घरवाले से लड़का झगड़ के और निकल पड़ता है। चलते चलते कई रोज बीत गए, जंगल बियाबान में पहुंच गया। वहां एक ऋषि आश्रम दिखाई दिया। जाकर महात्मा से प्रणाम किया और कहने लगा कि बाबा जी चेला बना ले। बाबा जी दे देना जोग, आ गया शरण तुम्हारी मैं। पाड़ लो कान बधा लूंगा केस, गुरु जी मेरा कर दो न भगमा भेष। क्योंकि आदेश करें सब लोग, बनूं ऐसा तब धारी मैं। बाबा जी दे दे जोग, आ गया शरण तुम्हारी मैं। ये बच्चा जो ये जोग रीति है ये बड़ी मुश्किल है। कदे तेरे बरना में भय, तेरे भले की कह रहा झूठी बख्ता नाथ नहीं से। बड़ा व्यक्त मामला जोग का, तेरे बस की बात नहीं से। हर तीर्थ हर धाम पर पैदल बन पहाड़ा में फिरना, चौड़े के में घास बिछाकर जमीन पर वस्त्र करना, पण फल पत्ते ओस हवा कदे पेट राखते भरना। दूतिया तृष्णा झूठ छोड़ के ध्यान हरि का धरना। अरे ज्यादा गर्मी भूख उठले ईसा तेरा गात नहीं से। बड़ा व्यक्त मामला जोग का, तेरे बस की बात नहीं से। महाराज चेला बना लो तो कान पड़ा लेता है। और एक बात के द्वारा कवि ने क्या कुछ कहा भला। जमाने में उमर हम कारे नल्ला कोन्या चलता कद तनरो भोजन मारा, भोजन मारा से मिलता ना अनका तान अलख जगाने में बसी गला कोना तो बे बनाइए आने घूम जमाने में आरे घूमना कोना तो बे बना लिए कान देख लिया घूम जमाने तारे बोला कोना तेरा मैं पकड़ी इस की डोर।
खाने मैं चांदे चला घूम जमाने रम कारे बोला बोला ले जोग पड़ा काम देख लिया घूम जमाने रम कारे बोला बोला तेरा मैं सदा बुरे कर्म से डरता आस की तमजलू आस की तमजलू करता ये करता तेरी पर जान मरू बाकी है वो मुल्क बेगाने में काम चला कोना जोग बना लिए कान घूम जमाने मेरे छोटे भाई आदमी मास्टर जी लोकेश शर्मा जी बहुत अच्छे गायक 100 रुपये से मान सम्मान करते हैं। मेरे छोटे भाई संदीप भैंसवाड़ से 100 रुपये से मान सम्मान करते हैं। और हमारे जो कमेटी के प्रधान जी भाई हनुमान कौशिक जी 100 रुपये से अपने भाई का मान सम्मान करते हैं। हम बार बार धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद। एक भाई ने 100 रुपये से और मान सम्मान किया, हम उसको भी बार बार धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद। ओ कह बाचे धर्म की वाणी घर पर मनना मनी तो हुआ रे तेरा न फोत घना तरव खजाने मेरे कहो इसके चला कोना ले घूम जमाने रम कारे आप भाइयों ने बड़े ध्यान से सुना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।